यो गाइस, कैसे हो? वेलकम बैक माय वीडियो। और इस वीडियो आपको बताने वाला हूँ कि आप आर्मी सॉन्ग्स के रिंगटोन कैसे बना सकते हो। जी हाँ, आर्मी सॉन्ग, देशभक्ति सॉन्ग को आप अपनी रिंगटोन लगा सकते हो। बहुत ही छोटा स्टेप है और इस ऐप का नाम बताऊंगा। इस ऐप का नाम क्या है जहाँ से आप साउंड को डाउन कर सकते हो, रिंगटोन को डाउन कर सकते हो। आपको मैं वीडियो सब कुछ बताऊँगा, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो और चैनल अभी सब्सक्राइब कर दो मेरी, ताकि मेरी आने वाली हर पहली वीडियो आपके पास पहले पहुँचे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि अभी तक मैं बहुत छोटा सब्सक्राइबर हूँ। अगर आप मेरे से सब्सक्राइब करोगे तो मुझे थोड़ी मोटिवेशन मिलेगी। तो चलिए अब वीडियो आगे शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जब ऐप खोलोगे इस ऐप को तो आपको यहाँ बहुत सारी कैटेगरी देखने मिलेगी। क्रिसमस, दिवाली, थैंक्सगिविंग, इंडिपेंडेंस डे, विशल, गरबा, फनी, देशभक्ति। अब ये देशभक्ति है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे आपके सामने बहुत सारे यहाँ पे देशभक्ति मीन्स के आर्मी सॉन्ग्स आ जाएंगे। अब मैं इसे सुना के दिखाता हूँ आपको। आप यहाँ देख पा रहे हो और भी कितनी सारी रिंगटोन्स हैं। आप जब ऊपर स्लाइड करोगे यहाँ पे जैसे बहुत सारे मतलब देशभक्ति रिलेटेड साउंड्स हैं, मतलब कि रिंगटोन्स हैं, जिसे आप डाउनलोड करके सेट कर सकते हो। मैं एक और सुना देता हूँ लास्ट और बताता हूँ सेट कैसे करनी है। मान लीजिए मुझे ये रिंगटोन सेट करनी है, मुझे ये रिंगटोन अच्छी लग रही है, तो मैं सिंपली इसके टाइटल पे क्लिक करूँगा। कि टाइटल पे जैसे क्लिक करोगे, अब टाइटल पे क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एरो का साइन आ गया। अब जो एरो का साइन है आपको इस पर क्लिक करना है, तो इस पर क्लिक करोगे अब यहाँ पे आएगा डाउनलोड और सेट एज रिंगटोन। अगर तो आपको किसी और जगह यूज़ करना है तो आप सिंपली से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको रिंगटोन सेट करनी है तो सेट एज रिंगटोन क्लिक करना है, सेट एज रिंगटोन। इतना काम करने के बाद आपकी जो रिंगटोन है सेट हो जाएगी। अब बताता हूँ इस ऐप का नाम। इस ऐप का नाम है मोब कप, जो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा सर्च करने पर मोब कप। और इसका लिंक भी दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लिंक भी ले सकते हो, जिसके थ्रू आप डायरेक्ट उसे डाउन कर सकते हो। तो अगर गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।